sense audible? I speak both Hindi and English. Is it okay? Yeah. Thank you. First of all, let me thank BAPSA. I guess this is the first public lecture that BAPSA is organizing in Utkal University, and I wish you all the best for your future. And this is a big beginning. And it's a, hello, yeah. So I'm so happy to be with our Ambedkar brethren. Being a student activist, मतलब मैं पिछले 40-30 साल से 35 साल से मैं यही मूवमेंट में जुड़ी हुआ हूँ. And of course, movements are very important. Student movements are important. Ambedkarite movements are very important, especially in places like Odisha, Rajasthan, many other places where yet the Ambedkar name reaches towards to our masses. Why it is important? I mean, I will start from that, and then I will come to reservations, and then rooster. There is a purpose of today's meeting. The people who asked me to speak, they said, "Sir, please generate a confidence among our young students." The idea is this. Of course, I'll speak about 13-point reservation. As a student, we were nurtured with Mandal Commission. We were Mandal Commission generation. The Mandal Commission was precisely, the agitation was precisely, reservations were OBC communities that was implemented, and there was huge, you know, मतलब इतना पंगा हुआ देश का अंदर उस टाइम पे हम हमारा एक्टिविज्म को जनरेट किया. मतलब यू नो मूवमेंट्स नर्चर्ड अस. सो यू पीपल आर वेरी इंपॉर्टेंट, एस्पेशली यू. इवन डोंट वरी अबाउट नंबर. टुडे यू आर हियर, 30, 40 स्टूडेंट्स आर हियर. फाइन, दिस 40 स्टूडेंट्स मस्ट बिकम ए ट्रू अंबेडकराइट्स. How you will become? Don't just listen and go back. मतलब सुन के मत जाना, बाहर वापस जाना नहीं है. अंबेडकर लिटरेचर को पढ़ना बहुत जरूरी है. If you read अंबेडकर लिटरेचर, you gain confidence. That's why I say in the beginning, Jai Bhim. Now I am saying Jai Bhim. I need response from you. Jai Bhim. This will give you confidence. From today onwards, you wish each other Jai Bhim. Today morning, some students came to meet me. Are there any students here? Who came to see me? Yeah, you. Then who else? You three. I wish them Jai Bhim. And from now onwards, you must make it as a moment that whenever you meet each other, you say Jai Bhim. That makes you, that gives you confidence, courage. Let others feel bad. Let others feel bad. That's not at all an issue. मतलब दूसरा लोग, अच्छा ये क्या है, जेब में बोल रहे हैं, ये क्या है, ये लोग दलित हैं. हम दलित ही है भाई, अंबेडकराइट्स है भाई. ये उसमें जेब में बोलने में शर्म नहीं होना. वंस इफ यू कॉन्कर दैट, सपोज इफ यू कॉन्कर दैट, यू नो आई मीन, देन नो वन कैन स्टॉप. मतलब आपको कोई रोकने वाला नहीं है, मैं बोल रहा हूं. बिकॉज वी आर वी फाइट फॉर जस्टिस. Constitution is our weapon. भाई संविधान जो है, हम संविधान के साथ, संविधान से ही हम we use constitution to fight against, you know, the unequal society. So what I personally request to all of you, that you engage with our friends who are not ready to come for this meeting. One, not only this meeting, you engage with our friends. आपने आपस बात बीच में बात कर लो, that how Ambedkarism as an ideology need to be spread. Ambedkarism is the only solution to this country. इस देश को solution दिखाने ideology एक ही है, वो Ambedkarism है, वो कौन
कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म है वो इगैलिटेरियनिज्म. नेवर एवर फील शाय दैट यू आर एन अंबेडकर. आई एम टेलिंग यू टुडे इफ वी आर feeling so proud and if we are feeling so confident, it's all because of our sahab, it's all because of the Dalit Bahujan movement which we have witnessed when we were students and which we are continuing till date, and it will be continued till our death, till my death. So it is important that organizations in universities is necessary. First of all, speak in English, speak in Odia, speak in Hindi. Questioning, सवाल करना बहुत जरूरी है. भैया आप गलत सवाल तो नहीं उठा रहे ना. आप सवाल अब 13-point roster पे आए. जो 13-point roster सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरीके से इंप्लीमेंट करने के लिए लागू करवाया, it's wrong. It's an injustice. The constitutional, it's an injustice. The purpose Baba Sahib Ambedkar made reservations for us is totally gone now. Sab log, aapke liye hum ladai kar rahe hain wahan pe. We are fighting for your future. Many of us, and I mean like Ravinder sir hai, main hai. For us it's nothing, you know, why should we really fight? We are fighting for our future generations. Aap logon ke liye hum ladai kar rahe hain. आप लोग भी लड़ाई करना बहुत जरूरी है. ये नहीं सोचना कोई लड़ाई कर रहा है हम चुपचाप बैठेंगे. नो, नेवर. एवरी पर्सन मस्ट बिकम ए ट्रू अंबेडकराइट, ए ट्रू अंबेडकराइट, सो दैट द सोशल जस्टिस, द आइडिया ऑफ सोशल जस्टिस कैन बी रियली केप्ट अहेड. ओके, नाउ कमिंग टू द रिजर्वेशंस इशू, द मेन इशू व्हिच वी आर सपोज्ड टू टॉक टुडे. Everyone knows about the importance of reservations. Sabko pata hai reservations ka importance kya hai. It's all, we are all here placed. Is there anyone ko yahan pe open category mein selection hua? Sab reservation se hi aayega. State universities mein kuch log, hamara log open category mein aate hain. To isliye main pooch raha hu. Hum yahan tak pahuncha, it's precisely because of reservation. It's precisely because of the constitutionally mandatory that was made by Baba Sahib Ambedkar. If maan ke chaliye aap soch lijiye Baba Sahib Ambedkar nahi hai to kya hote the hamara haal. Never ever we would have got opportunities to come into university system, employment. No, it is precisely because of our reservation we got it. It is representation. भैया रिजर्वेशन जो है तो दूसरा लोग बोलता है, क्या बोलता है, हाँ ये तो इनका बेनिफिट है. इट्स नॉट बेनिफिट. डोंट कंसिडर रिजर्वेशन एज अ बेनिफिट. आई एम टेलिंग, नेवर एवर इट्स अ बेनिफिट. इट इज रिप्रेजेंटेशन. आई एम रिप्रेजेंटिंग माई कम्युनिटी, यू आर रिप्रेजेंटिंग ऑल द कम्युनिटी पीपल फ्रॉम ओडिशा. आई एम रिप्रेजेंटिंग, नो, इन द सेंस ए रिजर्वेशन, रिजर्व सीट is representing the entire community. You have to fight for your community. You have to raise voice of your community wherever you are. That is why reservations are very important. Baba Sahib rightly felt it that the reservations will at least contribute something for the social emancipation. Now, what happened with this I'll just, I mean, I'll move myself. 5 साल से उसका पहले नहीं है, पिछले 5 उसका पहले रिजर्वेशन वैसे तो इंप्लीमेंट नहीं करता. ओके, आई विल टेल दैट आल्सो. आई मीन वो भी मैं आई विल आल्सो टेल दैट व्हाई इट वाज नॉट आल्सो बीइंग इंप्लीमेंटेड. पिछले 5 साल से जो रिजर्वेशन बहुत खतरा में पड़ गया, पूरा रिजर्वेशन पॉलिसी, इट हैज एंटर्ड इनटू अ मेजर क्राइसिस. नो, व्हाई इज दैट? एंड आप देख लीजिए पिछले 5 साल के अंदर जो दूसरा लोग, मतलब जो लोग एक्सक्लूजन प्रैक्टिस करता है, डिस्क्रिमिनेशन प्रैक्टिस करता है, मतलब अपर कास्ट लोग जो है, वो लोग जो उनको रिजर्वेशन देने के लिए 10% ऑफ रिजर्वेशन को इस सरकार ने लेके आया, मतलब द सैडनेस ऑफ द रिजर्वेशन पॉलिसी ऑफ दिस कंट्री इज that the people who perpetuate violence, they are enjoying reservations today. Socially, doubly disadvantaged groups like caste
Dalits are untouchables, backward caste to some extent, women, those who are doubly disadvantaged, socially disadvantaged, they are supposed to get reservation. But those who are socially superior, without asking, matlab bina pooch ke, चार पांच स्टेट्स में जो गुज्जर आंदोलन, कापू का आंदोलन आगरा में, जाट का आंदोलन, पटेल का आंदोलन, इस चार पांच आंदोलन को मन में रख के, चार पांच साल में जो हो रहा था ये आंदोलन, उस इनको इसको इस आंदोलन को मन में रख के, that the government has come out with बिना पूछ के, मतलब कहीं पे agitation हुआ नहीं है ना? अपर कास्ट के लिए रिजर्वेशंस कहीं पे इस चार पांच अलावा जगह का अलावा कहीं पे मेजर एजिटेशन हुआ नहीं है. सो बट फिर भी इसमें दो रिजर्वेशंस के लिए या लिमिट नो. सो क्या हुआ नाउ विदाउट आस्किंग द गवर्नमेंट हैज इनिशिएटेड रिजर्वेशन पॉलिसी 10% रिजर्वेशन पॉलिसी फॉर अपर कास्ट प्रिसाइजली अपर कास्ट. But they say that it is economically weaker sections. By economically weaker sections logic is tarika se de raha hai ke economically weaker sections dusra biradri mein nahi hai. Ye jo sab cheez jo hai we need to understand in the context of sabotaging reservations. The idea is sabotaging reservations matlab reservations ko khatam karne ke liye ye pura prayas bahut gambhir se chal raha hai and we need to be very clear about this. And then what is important is that ye jo coming to this ye jo 13 point roster ka jo mamla chal raha hai pichle 3 hafte se hum Delhi sadak pe मल्टीपल फॉर्म्स ऑफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं. मतलब एक आक्रोश रैली निकाला हमने दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर पहले बार इतना जोरदार से सोशल जस्टिस का नाम पे लड़ाई चल रहा है. जेएनयू के अंदर जो साथियों इतना अच्छा तरह से बापसा जेएनयू स्टूडेंट्स यूनियन और तमाम ऑर्गेनाइजेशन जितना भी हो ज्यादा से ज्यादा हमारा एससी एसटी ओबीसी ऑर्गेनाइजेशन अच्छा एक है. जो अच्छा बात ये निकल के आया इस आंदोलन में ओबीसी लोग जागरूक हो गया. जो लोग पहले बार जागरूक नहीं थे शायद इस इस इसमें बहुत कम ओबीसी लोग बैठा हुआ होगा. दे मस्ट नो नाउ दे रियलाइज दैट देयर रिजर्वेशंस आर आल्सो इन डीप डेंजर. दे आर द मोस्ट विक्टिम्स ऑफ दिस 13% ओबीसी एससी एसटी सब लोग विक्टिम्स ही है. मैं स्टैटिस्टिक्स भी बता दूंगा किस तरीका से हमको जो मौका मिला उस मौके को एक एक विद वन जस्ट नोमिन पेन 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 सिग्नेचर ऑफ द जस्टिस हूएवर इट इज इन द सुप्रीम कोर्ट दे हैव किल्ड द एंटायर रिजर्वेशन पॉलिसी. जो फ्यूचर ही नहीं है किस तरीके से हमारे बच्चे अभी यूनिवर्सिटीज में एमए एमफिल या पीएचडी पढ़ के नेट निकाल के जेआरएफ निकाल के राजीव गांधी फेलोशिप्स लेके या किसी ना किसी तरह एक पहले जनरेशन यूनिवर्सिटी सिस्टम के अंदर आके एक आशा है हमको रिजर्वेशन से नौकरी मिलेगी. देयर इज अ होप एंड दैट होप हैज बीन टेकन ओवर बाय दिस द गवर्नमेंट और बाय द जुडिशियरी. एंड नाउ विद द जुडिशियरी देयर इज अ क्लियर कट नमिंग मैसेज बाय द गवर्नमेंट आस्किंग इंप्लीमेंटिंग 10%. ये तो 10% रिजर्वेशन टाइमली इतना टाइमली लाया और ये 13 पॉइंट रोस्टर में जो 95% मतलब 90 से ज्यादा परसेंट हमारा एससी एसटी ओबीसी का जो परसेंटेज ऑफ पोजीशंस जो 200 पॉइंट रोस्टर में इंप्लीमेंट होते थे वो पूरा ये जो 13 पॉइंट रोस्टर का अंदर खत्म हो गया और ये पूरा पोजीशंस को शिफ्ट को करने के लिए प्रयास रही. ये 10 पॉइंट ईडब्ल्यूएस कोटा मतलब दे आर शिफ्टिंग फ्रॉम आवर हैंड टुवर्ड्स टू देयर हैंड. 10% कोटा बिना पूछ के दे रहा. सो हमारा हाथ में जो रिजर्वेशन पोजीशंस थे वो पूरा छीन के इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन नाम पे अपर कास्ट लोगों को देने के लिए तैयार हो गया. वो ऑलरेडी मतलब सब यूनिवर्सिटीज को चिट्ठी पहुंच गया. एमएचआरडी बहुत डिलीजेंटली
पिछले 60-70 साल से जो रिजर्वेशन इंप्लीमेंट अभी तक नहीं हो पाया उसका ऊपर जिम्मेदारी नहीं ले पाया सरकार ने. गवर्नमेंट हैज नॉट टेकन एनी काइंड ऑफ पॉजिटिव स्टेप्स टू इंप्लीमेंट 100% रिजर्वेशन फॉर SC/ST OBCs. Instead of doing that, immediately they sent a circular saying that from next academic year onwards, 10% reservation shuru karna, turant you make the arrangements karke was basic. See how immediate if it is for other communities, government reacts, but if it is for our purpose, the government is not reacting at all. Kya ye hamara zimmedari nahi hai puchna? Democratically puchenge hum, bhaiya hum. जो संविधान के अंदर जो हमको हक मिला उसी हक से पूछेंगे हम. आस्किंग दैट व्हाई इज दैट 13 पॉइंट रिजर्वेशन इज बिकमिंग यू नो नेसेसरी एलिमेंट एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. नाउ 5 मार्च 2018 ध्यान से सुन, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है. 5 मार्च 2018 को यूजीसी ने नोटिफिकेशन दिया गया है 13 पॉइंट रोस्टर को इंप्लीमेंट करने के लिए. मतलब जो 13 पॉइंट रोस्टर मतलब यूनिवर्सिटी का अंदर जितना भी डिपार्टमेंट्स है उस डिपार्टमेंट्स को अलग अलग मतलब भाग करके कंपार्टमेंटलाइज करके पहले 200 पॉइंट रोस्टर इंप्लीमेंट होते थे. 200 पॉइंट रोस्टर का अंदर जो SC/ST OBCs का रिजर्व पोजीशंस जो है वो अक्यूमुलेट होते थे. मैं ये भी बता दूंगा किस तरीके से अक्यूमुलेट होते थे. बट ये जो 13 पॉइंट रोस्टर का अंदर डिपार्टमेंट एज ए यूनिट मतलब एक एक डिपार्टमेंट को यूनिट बना के उसका अंदर कैलकुलेट करना रिजर्वेशन. अब डिपार्टमेंट छोटा है तो कहां 100% रिजर्वेशन इंप्लीमेंट हो पाएगा. मान के चलिए ये जो है 14 पोजीशंस मतलब 14 पोजीशंस है तो एटलीस्ट एक एक को एक ओबीसी एक एसटी एक एससी को मौका मिलता है. ठीक है, मान के चलो कम पोजीशंस है तो इफ इट इज 13 पॉइंट रोस्टर जब छोटा छोटा डिपार्टमेंट में बिल्कुल आपको रिजर्वेशंस लागू ही नहीं होगा. कैसे लागू नहीं होगा मैं एक्सप्लेन. ये जो ये क्यों ये जो यूजीसी ने सर्कुलर इशू किया अलाहाबाद हाई कोर्ट में एक केस डाला गया है अलाहाबाद यूनिवर्सिटी का. उस अलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक जजमेंट दिया. ये जो जजमेंट का बेसिस है ये जो 200 पॉइंट रोस्टर आप लोग जो फॉलो कर रहा है उसका अंदर किसी कुछ डिपार्टमेंट्स में ज्यादा अनरिजर्व हो जाएगा किसी कुछ डिपार्टमेंट्स में ज्यादा रिजर्व हो जाएगा इसीलिए अनइवन हो रहा है तो इसको यहाँ पे बंद करें. मतलब उसका लॉजिक क्या है सब डिपार्टमेंट्स में रिजर्वेशंस देना 200 पॉइंट का रोस्टर हिसाब से. मतलब यूनिवर्सिटी एज ए यूनिट लिया तो फ्रॉम मान के चलिए अफ्रीकन स्टडीज ये से शुरू होता है जेड जुआलॉजी जेड से खत्म होता है. इस बीच में जितना भी डिपार्टमेंट्स है वो डिपार्टमेंट्स को इकट्ठा करके एक यूनिट बना के पहले तीन पोस्ट अनरिजर्व चौथा पोस्ट ओबीसी एंड देन फिफ्थ एंड सिक्स पोस्ट आर अनरिजर्व एथ पोस्ट ओबीसी नाइन्थ टेंथ इलेवन अनरिजर्व ट्वेल्थ ओबीसी 13th unreserved, 14th is ST. Now, department 13 से कम है तो क्या होगा? मान के चलो 10 है. Department में 10 position है. आजकल खासकर state universities में बिल्कुल 2 या 3 position से नहीं मिल रहा है. जब position से नहीं मिल रहा है तो reservation का बात ही नहीं उठेगा. कुछ नया department sanction कर रहा है तो UGC वो पहले क्या करेगा इट गिव्स ओनली इट सैंक्शंस ओनली 6 पोजीशंस. नाउ इफ इट सैंक्शंस ओनली 6 पोजीशंस 7th उसके अंदर एक ही जो है 4th पोजीशन जो है वो ओबीसी को जाएगा. 6 पोजीशंस के अंदर एक ही जो है वो 4th पोजीशन ओबीसी को जाएगा. आफ्टर दैट फ्लोर रिजर्वेशन
एससीएससी कहा जाएगा, ठीक है। मतलब ये जो बहुत खतरा है, नया सेंटर्स जो मिलेगा उसके अंदर भी सिर्फ 6 पोजीशंस मिलेंगे, 1 प्रोफेसर, 2 एसोसिएट प्रोफेसर, 3 असिस्टेंट प्रोफेसर। नाउ मान के चलिए एक अंदर उसका अंदर ओबीसी असिस्टेंट प्रोफेसर लेवल पे रिजर्वेशन मिलेगा, वैसे तो ओबीसी को एसोसिएट प्रोफेसर में रिजर्वेशन नहीं है। जब तक ये जो ओबीसी असिस्टेंट प्रोफेसर ज्वाइन हुआ, जब तक वो रिटायर होगा, मान के चलो एक डिपार्टमेंट में 15 पोजीशन है, एससीएसटी ओबीसी 3 लोग ज्वाइन होगा, जब तक ये लोग रिटायर होगा तब तक नया पोजीशन नहीं मिलेगा। मतलब एक बार एससी पहले दो पोस्ट एक एससी एक एसटी, पहले दो पोस्ट जो आज अनरिजर्व लोग रिजर्व बन गए, अनरिजर्व को वो रिजर्वेशन नहीं है, दूसरा लोगों को नहीं मिल रहा है ना, पहले जो पहले पोस्ट एससी है, दूसरा पोस्ट एसटी है, बाद में अनरिजर्व, 1952 का क्वेश्चन। सो इमेजिन हाउ 1977 में इस 52 का पोस्टल को बदला, दे चेंज इन दिस एंड दे मेड इट एज 13 पॉइंट पोस्टल एंड विद लॉट ऑफ स्ट्रगल इन 2007 ओनली, मतलब 1997 में ये 13 पॉइंट पोस्टल इंप्लीमेंटेशन जो है 1997 में शुरू हुआ, उसका पहले नहीं था। बहुत रीजंस दिखाते थे लोग, क्वालिफाइड लोग नहीं है, बहुत कम है ना, वी आर फर्स्ट जनरेशन ऑफ स्कॉलर्स, हम सब लोग यहाँ पे फर्स्ट जनरेशन, मैक्सिमम मना तो यहाँ पे जो लोग हैं सेकंड जनरेशन ऑफ दलित और एस सी एस टी ओबीसी स्कॉलर्स है, जो पहले जो बिल्कुल नहीं इंप्लीमेंट करते थे। 1997 में पहले बार दिल्ली यूनिवर्सिटी, जब दिल्ली यूनिवर्सिटी में खासकर कैपिटल में जो इंप्लीमेंट किया, थिंक अबाउट अदर यूनिवर्सिटीज, जब शुरू हुआ क्या हुआ, सो द छोटे डिपार्टमेंट्स जो है, द स्मॉल डिपार्टमेंट्स लेस देन 14 पोजीशंस, इट इज नॉट पॉसिबल ड्यू टू 13 पॉइंट रोस्टर। मतलब 13 पॉइंट पोस्टल के हिसाब से छोटा डिपार्टमेंट जो है वो 14 पोजीशंस का हमने मैंने कैलकुलेट करके बोला वो नहीं हो पाएगा, बिकॉज ऑफ द नेचर ऑफ द डिपार्टमेंट छोटा, ठीक है। देन 200 पॉइंट पोस्टल के अंदर वो होते थे, एक पूरा चार्ट होते थे 200 पॉइंट लाइक कंटिन्यूस, वो एवरी फोर्थ पोजिशन विल गो टू ओबीसी लाइक दैट, यू नो परसेंटेज के हिसाब से वो 200 पॉइंट तक कैलकुलेट हो जाते, सो दैट एक अक्यूमुलेशन होते थे 200 पॉइंट रोस्टर का अंदर, एससी एसटी ओबीसी का परसेंटेज जो है वो अक्यूमुलेशन होते थे, सो दैट वी यूज्ड टू गेट मोर रिजर्व सीट्स। वो भी मैं बता दूंगा किस तरीके से। द एडवांटेज ऑफ 200 पॉइंट रोस्टर मतलब क्या होते थे, द डेफिसिट ऑफ रिजर्वेशन इन वन डिपार्टमेंट इज कॉम्पनसेटेड बाय अदर डिपार्टमेंट। जो इलाहाबाद कोर्ट ने बोला भैया एक एक डिपार्टमेंट को यूनिट बनाओ, वहां पे इंप्लीमेंट करो रिजर्वेशंस, जहां पोजीशंस ही नहीं है तो वहां नहीं हो पाएगा। तो 200 पॉइंट रोस्टर का अंदर किस तरीके से होते थे, 200 पॉइंट रोस्टर का अंदर शायद एक डिपार्टमेंट में नहीं हो, मान के चलिए पहले डिपार्टमेंट में सिर्फ 4 पोजीशंस थे या 5 पोजीशंस थे पहले डिपार्टमेंट का, उसमें एक ही ओबीसी आएगा, दूसरा डिपार्टमेंट में एक एससी आएगा, एक ओबीसी आएगा, अनदर दूसरा डिपार्टमेंट में 10 पोजीशंस है, उसमें एक ओबीसी, एक एससी, एक एसटी आएगा। समझ में आ रहा है ना भाई जो बात बोल रहा हूं आप लोग, सो कॉम्पनसेट हो जाता है 200 पॉइंट प्रोसेस के अंदर, एक डिपार्टमेंट में रिजर्वेशन सफिशियंटली रिप्रेजेंटेशन नहीं है तो दूसरे डिपार्टमेंट में वो कॉम्पनसेट हो जाता है, ठीक है। ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है। Then, another important thing is that based on 13 point roster, as long as there are 14 positions, the percentage of reservation increases for every position marked for the reserve category.
मैंने बताया वो accumulate होता है based on if it is more than 14 positions accumulate होता है calculation भी इसी तरीके से करते हैं now basic let's cap 200 point roster अंदर का अंदर भी 100% reservations हमको नहीं मिलते कैसे नहीं मिलते ये जो है it's only 14 positions once if you fill it was 35.7% मतलब 15% SC 7.5% ST 57% OBC पूरा मिलके कितना हुआ 49.5 हुआ ना 50.5% जो है unreserved है आप proportionately देखा गया तो बराबर होना seats बराबर होना वो नहीं हो रहा मतलब क्या है 35.7% only is being filled through the 14 positions. If there are 14 positions in the department, the only 35.7% will be implemented, not 49.5%. मतलब वो जो मैंने बताया ना 14 positions का number, OBC, then SC, then again OBC, then ST, वो पूरा मिलके 14 में इसका जो टोटल 14 पोजीशंस का अंदर ये जो चार पोजीशंस जो है या पांच पोजीशन 5 आउट ऑफ 14 पोजीशंस फॉर एससी एसटी ओबीसी इज नथिंग बट 35.5% है रेस्ट जो 10% है वो कहां गए वो पूरा अनरिजर्व लोग फायदा होगा यहां पे और दूसरी चीज है जब 1997 में पहले बार रिजर्वेशन शुरू हुआ अब नॉट फाउंड सूटेबल करके लोग लिखते थे मतलब ये इसके पास ये सर्टिफिकेट नहीं है या पीएचडी नहीं है ये ठीक से मेरिट नहीं है उसको करके वो नॉट फाउंड सूटेबल करके वो लोग पोजीशंस को तीन बार रीएडवर्टाइज करके तीन बार नॉट फाउंड सूटेबल हुआ तो चौथा बार वो अनरिजर्व बैकअप नंबर को मतलब see the cleverness of the Brahminical mindset. जब तक हम नहीं पूछेंगे तो कोई भी हमको justice नहीं करेगा. मैं बोल रहा हूँ, you must speak. If you don't speak, then we are the biggest culprits of future generations. Future generations हमको बिल्कुल excuse नहीं करेगा. मैं बोल रहा हूँ, हमारा वो जो बच्चे तो है, जो future में तो है. Then ये जो उन लोगों को कितना मिलता है 14 पोजीशंस के अंदर 9 आउट ऑफ 14 मतलब इमेजिन दे आर एंजॉयिंग 60.5% और 62.5% कैलकुलेट किया तो वो जो पूरा वो जो 14 पोजीशंस डिपार्टमेंट में लेके वो लोग बहुत मोर देन यू नो 60% दे आर एंजॉयिंग द रिजर्वेशन इन ए सेंस मतलब दूसरा हम इस तरीके से भी बोल सकते हैं भैया दे आर देयर पोजीशंस ऑलरेडी रिजर्व मतलब उनको रिजर्वेशन से आए हो इफ दे से दैट नहीं नहीं आप अनरिजर्व में किसी को मिलता है जॉब वो बोलता है लोग सीट से नहीं मिलता है तो जॉब तक क्या बात सीट जो है या फिर पीएचडी में दैट दे से दैट नो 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 यू नो इंडियन यूनिवर्सिटी मेनी अदर थिंक अबाउट अदर यूनिवर्सिटीज नहीं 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 एससी एसटी ओबीसी लोगों को वो अपना कोटा है वो अच्छा पढ़ा तो भी अनरिजर्व में नहीं लेके आए सो दिस इज अ काइंड ऑफ अ फिक्स्ड रिजर्व काइंड ऑफ थिंग्स दैट हैज बीन ऑलरेडी यू नो एस्टैब्लिश्ड इन द सिस्टम देन इफ इट इज कैलकुलेटेड ऑन द बेसिस ऑफ अनरिजर्व पोस्ट मतलब सपोज हम सोचेंगे पूरा 100% को रिजर्वेशन 100 पोजीशंस है उसको रिजर्वेशन का रूप में देखें अनरिजर्व पोस्ट का वो बेस्ड ऑन अनरिजर्व पोस्ट क्या होता है एवरी सेकंड पोस्ट मस्ट बी केप्ट अनरिजर्व एवरी सेकंड पोस्ट हर सेकंड पोस्ट जो है वो अनरिजर्व होता है मान के चलिए अनरिजर्व एससी अनरिजर्व ओबीसी अनरिजर्व एससी बिकॉज 49.5% एससी एससी ओबीसी सीट का कोटा है मतलब 0.5% लेस अदर 55.5% वो अनरिजर्व का है उस तरीका से हम कैलकुलेट किया तो क्या करना 50-50 पोस्ट सेपरेट सेपरेट
SC, ST, OBC को 50 positions और 49 positions वो 0.5 को add किया तो उनको 51 positions मिलना है. मतलब हर दूसरा post reserved होना बहुत जरूरी है. As per the calculation that was made by an expert and submitted to UGC. UGC में एक expert ने इस calculations को बना के दिया गया है. देखो भैया रिजर्वेशन का कोटा क्या है 49.5% जो एस सी एस टी ओबीसी का है और अनरिजर्व का है 50.5%. इसको डिवाइड किया तो हमको एक ही नजर में वो सजेस्ट किया हर सेकंड पोजीशन विल बिकम रिजर्व एस सी एस टी ओबीसी अकॉर्डिंग टू देयर परसेंटेज. सिंपल स्टैटिस्टिक्स. बट ये कभी भी यूजीसी ने सीरियसली नहीं लिया, कोर्ट्स ने सही नहीं लिया. सब कहीं कहीं भी जितना भी हो का इंस्टीट्यूशंस ना ना एमएचआरडी सीरियसली नहीं. देन सो दैट द रिजर्वेशन कुड हैव बीन गिवन टू रिजर्व कैटेगरी विदाउट ब्रीचिंग 50% कैप. मतलब 50% का कैप जो है वो आर्गू क्या हो रहा है भैया ये लोग सब रिजर्वेशंस ले रहा है, अपर कास्ट लोगों का पोजीशंस ले रहा है, मतलब अनरिजर्व पोजीशंस ये ले रहा है करके ये जो 50% कैप जो है उसको विदाउट ब्रीचिंग मतलब जिसका जिसका कोटा है उसका उसका कोटा विदाउट. ये लोग अपर कास्ट को कोटा को नहीं उठा पाएगा, अपर कास्ट भी इन लोगों का कोटा में जरूरी नहीं है, वो अंदर है. ठीक है. देन द इम्पॉर्टेंट चीज जो है, तीन चार इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो मैं बता के आई फिनिश हूँ. संस्कृत है, लेट अस से संस्कृत है, छोटा डिपार्टमेंट पर्शियन है. ठीक है सर. कुछ इंग्लिश तो बहुत बड़ा डिपार्टमेंट होगा बिकॉज मेनी स्टूडेंट्स ऑप्ट फॉर संस्कृत या छोटा छोटा जो जो है उसमें मान के चलिए एक एक स्टैटिस्टिक्स है. नाउ सपोज दिल्ली यूनिवर्सिटी कॉलेज जहां पे दिल्ली यूनिवर्सिटी में मैं काम करता हूं वहां पे 70 कॉलेजेस हैं, कुछ सेंटर्स हैं वहां पे 15-20 सेंटर्स हैं, डिपार्टमेंट्स 40-50 से ज्यादा डिपार्टमेंट्स हैं. कुछ कुछ डिपार्टमेंट्स बहुत बड़ा है, कुछ कुछ डिपार्टमेंट्स बहुत कम छोटा है. पुराना यूनिवर्सिटी है, जो नया सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है एक लिस्ट आया, आप लोग फेसबुक में भी बहुत देखा होगा. अमरकंटक में एक ट्राइबल यूनिवर्सिटी है, अमरकंटक में इंदिरा गांधी नेशनल ट्राइबल यूनिवर्सिटी करके एक ही पहला यूनिवर्सिटी ट्राइबल्स के लिए शुरू हुआ है. उसमें 51 पोजीशंस एडवर्टाइज हुआ, कितना अराउंड 51 पोजीशंस एज पर द न्यू 13-पॉइंट रोस्टर. सिर्फ नॉट इवन आई थिंक ओनली वन ओबीसी पोजीशन वेंट बिकॉज डिपार्टमेंट एज अ रोस्टर. छोटा छोटा यूनिवर्सिटीज नया यूनिवर्सिटीज में 6 पोस्ट है, 4 पोस्ट है, 3 पोस्ट है, तो वहां पे रिजर्वेशन एससी एसटी ओबीसी का बात ही नहीं उठा रहा. सिमिलरली राजस्थान, हरियाणा, तमिलनाडु, आप देख लीजिए हर यूनिवर्सिटीज में नया नया सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में जो जितना भी डिपार्टमेंट का रोस्टर जो बनाया गया है उसमें एससी एसटी ओबीसी का रिप्रेजेंटेशन ही नहीं. मतलब इवन एसटी यूनिवर्सिटी में एसटी लोगों के लिए वो यूनिवर्सिटी में जो शुरू हुआ है उस यूनिवर्सिटी में एक एसटी भी पोजीशंस नहीं निकल पाए. तो व्हाट इज द रिप्रेजेंटेशन, व्हाई इज दैट रिजर्वेशंस आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दिस कम्युनिटीज. Until unless if we don't retrospect, if we don't think that look, this is my duty to talk, this is my duty to raise my voice against this atrocious, you know, judiciary. तब तक हमको कोई बिना पूछ के, एक कहावत है ना, बिना पूछ के मम्मा भी खाना नहीं देता है. कुछ अच्छा मम्मा लोग होता है, जैसे पहले थोरट साहब थे यूजीसी में कांदर, जैसे पहले के आर नारायणन साहब थे, जैसे पहले कुछ अच्छा प्रधानमंत्री लोग थे, वो लोग दे वर वेरी इंक्लूसिव. वीपी सिंह, आई एम टॉकिंग अबाउट वीपी सिंह द मंडल काइंड ऑफ थिंग.
So until unless if we don't talk, nothing is going to happen. So ये जो छोटा-छोटा ये एक example है दिल्ली university का ये article में भी आया वहाँ से ही लिया source. मान के चलिए Sanskrit department में तीन लोग sufficient होता. If it is तीन लोग ही sufficient है तो एक-एक department का अंदर हमारे पास 70 colleges हैं दिल्ली university का. 70 into 3 कितना? 210. पूरा 210 में एक SC, एक SE, एक OBC भी नहीं मिलेगा. Because first 3 course, चौथा course OBC में जाए. So हर college में, हर department में, मान के चलिए Sanskrit है, Persian है, etc. XYZ, छोटा छोटा department है, उसमें आपको 3 positions, first 3 positions will go unreserved. कहाँ जाएगा हमारा बच्चे? कहाँ जाएगा? उसका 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 दर्द कौन सुनेगा यूनिवर्सिटी का? मैंने 600 स्टूडेंट्स को मैंने एक सर्वे किया यूनिवर्सिटी का अंदर डिस्क्रिमिनेशन किस तरीके से होता है. दैट वाज द मेजर रिसर्च प्रोजेक्ट व्हिच आई हैव डन. सर्वे आज सवेरे उसके बारे में जिक्र करता. 600 बच्चे का अंदर 560 स्टूडेंट्स ने ये बताया मुझे, वो गर्ल्स एंड बॉयज. 5 स्टेट यूनिवर्सिटीज लिया मैंने, 5 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज लिया मैंने देश का. ये पढ़ाई करने के लिए किस तरीके से रोहित वेमला के, उसका पहले शुरू किया मैंने सेंदुल कुमार बोल के एक स्टूडेंट कमिट किया सुसाइड हैदराबाद यूनिवर्सिटी में जो हॉस्टल में मैं रह रहा था. मैंने सोचा क्या क्या हो गया हमारा बच्चे, क्यों क्यों मर रहा है. तो उसके बाद मैंने लगातार पिछले 11-12 साल से इसी मुद्दे पे मैं रिसर्च कर रहा हूं. अभी रिपोर्ट सबमिट करना ही है, बाकी है वो करूंगा मैं. ये पूरा इंस्टीट्यूशन का अंदर जो डिस्क्रिमिनेशन है एक्सपोज करूंगा मैं. जब उसमें 560 स्टूडेंट्स ने ये बताया, यस सर हमारा बाप हमारा साथ भेदभाव. ये भेदभाव होने के बाद आप लोग कौन आपको मदद करता है कैंपस के अंदर, ये सवाल है. ये सवाल है सर. कुछ हमारा अम्बेडकर ऑर्गेनाइजेशंस है, कुछ दलित ऑर्गेनाइजेशंस है, कुछ ओबीसी ऑर्गेनाइजेशंस है, वो लोग सपोर्ट करते हैं हमको. नाउ दैट इज व्हाट आई वाज टेलिंग इन द बिगिनिंग, यू मस्ट बी हेल्पफुल फॉर ईच अदर. अरे उनके प्रॉब्लम हुआ तो ठीक है, वो उसका प्रॉब्लम है बोल के चुप बैठा तो बस खत्म. दूसरा लोग एडवांटेज ले लेते, दूसरा कम्युनिटी टीचर्स एडवांटेज ले लेते. इकट्ठा आज यहाँ पे 60 लोग इकट्ठा हुआ तो एक कॉन्फिडेंस तो मिलता है ना आपका अंदर. भाई पहले बार 60 पीपल केम टुगेदर सैट हियर एंड लिसनिंग टू समथिंग विच इज वेरी सीरियस मैटर. कल कुछ ना कुछ हुआ तो एटलीस्ट 20 लोग आपके बीच बीच में अंदर, 20 लोग या 10 लोग, यही मेरा उम्मीद है. माई ओनली कॉन्फिडेंस टू स्पेंड हियर इज दैट एटलीस्ट 10 ऑफ यू विल स्टैंड फॉर अ कॉज. दैट इज इंपॉर्टेंट. And with that 10, tomorrow another 10 will come in. With that 10, another 10 will come. Today's 40 might become 400, might become 4000. भैया कभी भी पीछे नहीं देखना. मौका मिला ही है. Reservations क्या है? एक अच्छा मौका represent करने के लिए हमारा voice को, हमारा problem को, हमारा दर्द को. और ये जो इसी तरीका से तीन पोजीशंस है तो 210 पोजीशंस में एक पोस्ट भी किसी को नहीं मिल पाए. मान के चलेंगे वहां पे 6 पोजीशंस चाहिए. सपोज इन डिपार्टमेंट, कोई एक डिपार्टमेंट में 6 पोजीशंस एडवर्टाइज निकले, उसका अंदर 420 पोजीशंस, 420 पोजीशंस एडवर्टाइज होगा, उसका अंदर सिर्फ 70 सीट्स विल बी रिजर्व फॉर ओबीसी, नो एससी नो एसटी. मतलब 6 पोजीशंस तक जो यूजीसी देता है ना, 6 पोजीशंस पहले पहले डिपार्टमेंट में सर सेंटर्स में 6 पोजीशंस देता है. वो 6 पोजीशंस है तो एक ओबीसी को जाएगा ना, एससी ना एसटी का रिप्रेजेंटेशन होगा. ठीक है, सी हाउ द एंटायर फ्रूट्स. बस आपने इतना मेहनत करके उसके बाद इतना लोग, इतना मूवमेंट्स हुआ, इतना दलित मूवमेंट, अंबेडकर मूवमेंट इतना स्ट्रांगली लड़ाई किया आपने. वी ऑल इट्स ऑल बिकॉज ऑफ मंडल एजिटेशन, एनी अदर थिंग्स. मंडल एजिटेशन पे जो पहले बार मंडल एजिटेशन हुआ, जब हम लोग, आवर जनरेशन वाज मंडल एजिटेशन जनरेशन, वी वर ऑन रोड्स
today we are again on the roads. We know the importance of reservation. भैया लड़ाई किया तो ये मिला बाबा साहब नहीं तो नहीं मिल पाते थे वो इतना मेहनत करके हमको दिया हम कैसे छोड़ देंगे ऐसे नहीं छोड़ेंगे कभी भी नहीं छोड़ना ये मौका है ये संविधान दिया हमको किसी बाप जागीर ने नहीं दिया हमको संविधान ये संविधान जो हमको मौका दिया उसको छीनने के लिए कोशिश कर रहे हैं तो हम सो जाए नहीं नहीं भैया हम नहीं तो सोए आप लोग नहीं सो रहे सोया तो फिर ये आप सेल्फ यू नीड टू क्वेश्चन योर ओन सेल्फ भैया मैं व्हाट इज द पर्पस ऑफ लाइफ भैया एक पर्पस ऑफ लाइफ होता है कुछ तो कर लो पढ़ाई करो अच्छा है मोबाइल लेके घूमो गाड़ी में घूमो स्टूडेंट लाइफ इज वेरी इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट लाइफ एट द सेम टाइम यू नीड टू थिंक अबाउट योर कम्युनिटी पे बैक सोसाइटी करके कांशीराम साहब ने बताया Until unless if you don't think and pay back to your society, Dalit Bahujan movement आगे नहीं बढ़ेगा। कितना लोग हम संविधान पढ़ता है, कितना लोग हमारे पास बाबा साहब अंबेडकर का किताब है हमारे पास, पढ़ लो, हिम्मत मिलेगा, ताकत मिलेगा, एकदम आपको एक confidence मिलेगा, that is important. We are all nurtured like that. बुक्स फ्री में देता हूं मैं बच्चे को कभी कभी यू नो जो लोग आता है पढ़ो ये पढ़ो पहले बार दिल्ली यूनिवर्सिटी में अंबेडकर को पढ़ाने के लिए आई वाज द फर्स्ट वन टू इंट्रोड्यूस अंबेडकर इन दिल्ली यूनिवर्सिटी जीरो बस बिकॉज आई एम पार्ट ऑफ दैट बिकॉज ऑफ दिस रिजर्वेशन आई गॉट इनटू पॉलिटिकल साइंस एंड आफ्टर दैट आई इंट्रोड्यूस मेनी न्यू पेपर्स व्हिच वाज आल्सो कंट्रोवर्सी अभी रिसेंटली बहुत कंट्रोवर्सी हुआ जो कंचा एलए का किताब को लेके व्हाई आई एम नॉट ए हिंदू करके और पोस्ट हिंदू इंडिया करके और बुद्धा एज अ पॉलिटिकल फिलोसफर दलित बहुजन पॉलिटिकल थॉट पढ़ाता हूं मैं बच्चे को 100 लोग ऑप्शन लेता है भगवान बुद्ध से लेके कांशीराम तक पेरियार फूले और ताराबाई शिंदे ये तमाम थिंकर्स जो एंटी कास्ट इंटेलेक्चुअल्स हैं इसको पढ़ा इट इज माई ड्यूटी टू जनरेट जगह क्या है वो कॉन्शियस जगाने के लिए बोलता है जगाना कॉन्शियस को बच्चे का सोचने दो बच्चे कोई भी हो क्या सच्चाई है क्या गलत है बस वही है मैं गलत आइडियोलॉजी नहीं पैदा कर द आइडियोलॉजी विच आई प्रमोट इज इगालिटेरियन आइडियोलॉजी विच इज नेसेसरी टू आवर सोसाइटी एनीवे कमिंग बैक टू आवर another 2-3 points which are left then rooster adopt kiya matlab implement no wo 1997 se 13 point rooster hote the uske andar not found suitable maine bataya aur dusra chamatkar kya karte the jo log baithte the experts interview board mein ye karte the wo carry forward matlab एक रिजर्व पोजीशन को देख के कैरी फॉरवर्ड करते थे कैरी फॉरवर्ड मतलब अभी नहीं भरेंगे अगले बार भरेंगे अभी नहीं भरेंगे अगले बार भरेंगे मतलब अगले बार चलता रहता है अपना इंटरेस्ट कोई कैंडिडेट होगा इसलिए कैरी फॉरवर्ड करते ये पोजीशंस को कभी भी नहीं भरता तीसरा चीज रोलिंग एडवर्टाइजमेंट बताया आपको रोलिंग एडवर्टाइजमेंट क्या होता है IITs, IIMs में रोलिंग एडवर्टाइजमेंट्स होता है उसका अंदर मतलब आप अभी अप्लाई करो 6 महीने तक वो वैलिड होता है एडवर्टाइजमेंट पोजीशंस का उसका अंदर कितना पोजीशंस ना मेंशन होता है अब जब कितना पोजीशंस ना मेंशन होता है आप अप्लाई करना नहीं करना एक धर्म संकट में फंस गए यू आर इन द बिगेस्ट डाउट दैट वेदर आई शुड अप्लाई और नॉट वेदर माय एप्लीकेशन विल बी कंसीडर्ड और नॉट उसका अंदर होता है एससी एसटी ओबीसी प्रेफरेंसेस विल बी गिवन टू रिजर्व कैटेगरी देन इफ दैट इज द केस क्यों आईआईएम्स आईआईटीस में एक 1% भी हमारा लोग का रिजर्वेशन इंप्लीमेंट नहीं होगा कौन जिम्मेदारी है इसका सरकार नहीं है एमएचआरडी नहीं है क्यों वो लोग इस चीज को सीरियसली नहीं लिया फिफ्थ वन बैकलॉग 1997 से जब बैकलॉग भरा ही नहीं है दे हैव नॉट इंप्लीमेंटेड रिजर्वेशंस प्रॉपर्ली बैकलॉग भराना शुरू किया तो उनको ये डर था भैया अगले 20 साल जितना भी रिक्रूटमेंट होगा वो पूरा एससी एसटी ओबीसी से होगा
See how they have very cleverly smashed, slaughtered, मतलब पूरा खत्म कर दिया. Backlog भरना होगा. So backlog के बारे में कभी भी नहीं सोचा सरकार ने. अब economically weaker section के बारे में सोचना शुरू किया. 10% को reservation बना. सोच लीजिए. You are all under threat. मतलब आप positions को मतलब threat in the sense I'm what I'm saying is that you are going to become a potential unemployed youth, I am telling. Though you are eligible under reserved category, which is a constitutional provision. My time is also going up, so I for my own sake of interest, I will finish it off. Therefore, this cause in with lot of you know deliberate see bahut deliberations ko iska upar le kyun implementation nahi ho raha hai kya kar raha hai isko leke kuch kuch 1990s ke baad 2000 ka andar jitna bhi kuch buddhijeevi log hai kuch tamam hamara log hai wo log soch samajh ke isko acha tarah se implement karne ke liye prayas kiya hai then ये जो 200 पॉइंट रोस्टर का अंदर एडवांटेज क्या है मैंने ऑलरेडी बताया दैट इट विल एनहांस द स्पेसेस फॉर रिजर्व कैटेगरी डर वही था भैया 200 पॉइंट रोस्टर जा सीरियसली इंप्लीमेंट हो रहा है तो एक तरह से एससी एसटी ओबीसी पॉलिटिकली अपर हो रहा है मतलब वो जो क्रिस्टोफर जैफरलेट का किताब एक है इंडिया साइलेंट रेवोल्यूशन करके एससी एसटी ओबीसी आगे अच्छा तरह से पॉलिटिकली बढ़ रहा है जब वो लोग बढ़ रहा है वो पूछेगा सर वो पूरा उसका जो हिस्सा मांगेगा तो क्या हुआ बिफोर आस्किंग देयर ओन शेयर द 200 पॉइंट रिजर्वेशन व्हिच विल गिव्स मोर बेनिफिट टू ओबीसीज दे स्टॉप देन लास्टली Therefore, ये जो associate और professors का level पे सिर्फ SC ST को ही reservation implement करने के लिए वो एक बार MHRD और UGC ने policy को लेके आया but not for OBCs. Why is not that for OBCs? They are also equally vulnerable. Though there are certain issues. Issues है ही है. ऐसा नहीं है OBCs और SC ST का बीच में issues नहीं है कभी. इश्यूज है बट फिर भी हम उसको एक पूरा एक रिजर्व कैटेगरी के रूप में हम इकट्ठे होना बहुत जरूरी है ठीक है एंड देन देयरफॉर व्हाट आई कंक्लूड वेरी कॉन्शियसली दे चोज द डिपार्टमेंट मतलब ये पूरा सोच समझ के कोर्ट्स एमएचआरडी यूजीसी ये पूरा इंस्टीट्यूशन तमाम जितना भी इंस्टीट्यूशन है सोच समझ के किस तरीके से जो रिप्रेजेंटेशन को बढ़ रहा है उस रिप्रेजेंटेशन को कम करके और दूसरा लोगों का स्पेस ज्यादा बढ़ावा देने के लिए ये 10% को लेके आया एंड दैट इज द क्रक्स वी नीड टू अंडरस्टैंड बोथ 10% क्लोज लिंक है ऐसा नहीं है 10% अलग है 13% रोस्टर अलग है 10% को जो दिया गया है यहां से ये इस हाथ से उठा के उस हाथ में रख रहा है ये पूरा रिजर्वेशन तो जब तक हम नहीं पूछेंगे जब तक हम इसका ऊपर नहीं लिखेंगे जब तक हम इसका ऊपर डिबेट नहीं करेंगे कोई सुनने वाला नहीं है यही नहीं है सब चीज में जो चीज डेमोक्रेटिकली हम इगैलिटेरियन सोसाइटी के लिए पूछताछ करना वो पूछना बहुत जरूरी है तो मेरा एक ही निवेदन है माई ओनली रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू दैट प्लीज Don't sleep. Sleep, but sleep less. Read Ambedkar. जय भीम बोलना शुरू करो आज मैं बोल रहा हूं अगले बार जब मैं आऊंगा मौका मिला तो नहीं तो भी आऊंगा मैं जब मैं मिलूंगा ना जय भीम बोलना ही है आप लोग नहीं तो मेरा ये खींच के मेरे पसीना निकाल के लेक्चर दे रहा है ना इट इज वेस्ट ऑफ एनर्जी ठीक है वंस इफ यू से जय भीम एक लास्ट में बोल के मैं खत्म करूंगा एक आईआईटी में गया दिल्ली आईआईटी में जहां जहां मैं जाता हूं वो बुलाता है नहीं दोबारा देखो जो
दोस्त लोग हैं तो फिर दोबारा बुलाता है. आईआईटी बहुत ब्राह्मणिकल इंस्टीट्यूशन है, वहां पे गया अंबेडकर जयंती पे बुलाए मेरे को, एससी एसटी एम्प्लॉयज एसोसिएशन. जब मैं गया वहां पे लोग ठीक है, जिस तक राम राम राधे राधे. अरे ये राम राम राधे राधे कहाँ से आया भैया? ये अंबेडकर एक है या आपको हिंदू रिलीजियस ग्रुप है आप लोग? हाँ वॉलंटियर से वॉट एवर इट. मैंने बोला पहले पहले जाके बोला बोरा बोटी का स्टैंड का जय भीम से शुरू किया. What I mean to say here is that you must change your orientation. You must change your perspective. आजकल जो perspective है वो बदल दो, वो perspective से खाट के फेंक दो. Your perspective is a better perspective today onwards. Nothing, at least if you fight, okay, democratically. I'm telling you, please, I'm re-emphasizing this. Democratic struggle is very important for us. And we will win. Future must be Dalit Bahujan politics of this country. Soch samajh ke ye baat aap rakh lo. Spread this video among our students. Let them listen. Let them feel bad that why I did not attend this lecture. Jai Bhim, once again for organizing such a wonderful evening. Jai Bhim sir. Sorry, I have not spoken much, but I don't want to miss my flight. Also, I'm thankful to Prof
officer,